नमस्कार। हमारी खास पेशकश सवाल आपका में स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर कीर्ति सिसोदिया। सर्दी का मौसम आ चुका है, कुछ इलाकों में शीतलहर भी चलने लगी है। तापमान में गिरावट के साथ लोगों में निमोनिया, ब्रोंकाइटिस और सर्दी जुकाम जैसी बीमारियां पांव पसारने लगी हैं। खासतौर पर बच्चे और बुजुर्ग इससे सबसे ज्यादा प्रभावित हैं। ठंड और शीतलहर के कारण कुछ लोगों को एलर्जी की भी शिकायत होने लगी है। क्यों होती है एलर्जी और सर्दी के मौसम में कैसे बचें, इनसे जानने के लिए कोशिश करेंगे हमारे एक्सपर्ट से, लेकिन पहले देखते हैं रिपोर्ट। सर्दियों का मौसम वैसे तो मानव शरीर के लिए सबसे सेहतमंद मौसम माना गया है, लेकिन इस दौरान अगर लापरवाही बरती गई तो कई गंभीर बीमारियां भी हो सकती हैं। ठंड में खास तौर पर दमा या अस्थमा के मरीजों को इसमें विशेष सावधानी बरतने की जरूरत होती है। लंबे समय तक तापमान में आई गिरावट से दमा के मरीजों को सांस लेने में काफी तकलीफ होती है और उन्हें दमा का अटैक आने की संभावना बढ़ जाती है। ऐसे मरीजों को इन एलर्जियों से भी बचना चाहिए। दरअसल सर्दियों में लोग लकड़ी और चिमनी जलाकर घर को गर्म रखने की कोशिश करते हैं। इस धुएं से लोगों को एलर्जी हो सकती है। इसके अलावा ठंड के मौसम में सर्दी, जुकाम, निमोनिया, ब्रोंकाइटिस जैसी बीमारियां भी हो सकती हैं। सर्दियों में स्वस्थ रहना है तो अपनी इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत बनाएं। जिन लोगों का इम्यूनिटी सिस्टम ठीक होता है उन्हें सर्दी, जुकाम जैसी समस्याएं नहीं होती। इसलिए अपना खान पान ठीक रखें। बहुत ज्यादा ठंडे पानी से स्नान नहीं करें और अगर कोई समस्या हो तो बिना डॉक्टरी सलाह के खुद से दवाई ना लें। ब्यूरो रिपोर्ट IBC 24। और इस विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में इस वक्त मौजूद हैं MMI हॉस्पिटल के MD डॉक्टर प्रशांत मनरिया। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। नमस्कार, मैं डॉक्टर प्रशांत मनरिया। जी, हमारे साथ एक कॉलर बुरहानपुर से जुड़ रहे हैं, ज्ञानदेव। ज्ञानदेव जी, पूछे क्या सवाल है आपका? अरे मेरे को सर्दी बहुत हो जाती है मैडम। जी, सर्दी? हाँ, सर्दी बहुत होती है ठंड के दिनों में। अच्छा, आई थिंक ये जुकाम की बात कर रहे हैं कि कोल्ड इनको बहुत होता है। सीखे आती जी। ठंड के मौसम में सर्दियां होना बहुत आम बात है और उसकी वजह उसके लिए आपको रोज सुबह थोड़ा सा आप अपने आप को एक्सरसाइज करें और योगा करें, जिससे कि साइनसाइटिस की जो प्रॉब्लम भी होती है वो भी काफी हद तक हम उसमें सुधार ला सकते हैं योगा करने से। दवाइयां तो खैर सबसे लास्ट मैं अपने ट्रीटमेंट में रखता हूं कि दवाइयां सबसे कम से कम लें। सब जो भी मरीज मेरे पास आते हैं बहुत जरूरी, तभी मैं उनको प्रिस्क्राइब करता हूं। सबसे पहले उनको एडवाइस करता हूं कि वो योगा जरूर करें। इससे साइनसाइटिस की प्रॉब्लम भी सॉल्व होती है, साथ साथ श्वास नलियां भी काफी साफ रहती है और उनका ठीक से इन्फेक्शन होना भी बहुत कम हो जाता है उसमें बहुत। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज, इम्यून पावर जो बॉडी का है वो काफी अच्छा हो जाता है, तो उससे आपको बहुत राहत मिलेगी। जी, अक्सर देखा जाता है, जैसे आपने कहा क्लास में जो इम्यूनिटी सिस्टम के लिए कहा कि इम्यूनिटी अगर आपकी अच्छी है तो छोटी मोटी एलर्जी या छोटी मोटी बीमारियों से आपकी बॉडी खुद ही फाइट कर लेगी। बिल्कुल, बिल्कुल। तो इस तरह से सर्दियों के मौसम में आई थिंक बॉडी को थोड़ा सा गर्म रखना, जिसके लिए एक एक्सरसाइज बहुत जरूरी है। वॉकिंग करें, रोज सुबह उठ के कम से कम आधा घंटा वॉक करें और फास्ट वॉक करें, ब्रिस्क वॉक करें। जो नॉर्मल मतलब जिनको अस्थमा और COPD नहीं है वैसे उन लोग के लिए, जिनको नॉर्मल जुकाम हो रहा है वैसे मरीजों के लिए, तो ब्रिस्क वॉकिंग करें और योगा हमेशा करते रहें। तो उससे ये इन सब जो छोटे मोटी जो एलर्जी की जो बीमारी है उससे बच जाएंगे। बाकी उसके बाद भी होता है तो फिर किसी डॉक्टर से कंसल्ट करके फिर अकॉर्डिंगली उसके मेडिसिन ले सकते हैं। जी, अक्सर ये भी देखा जाता है, जैसे आपने वॉक एंड एक्सरसाइजेस कहा, और सर्दी का जब मौसम होता है तो अर्ली मॉर्निंग काफी ठंडा होता है और यूजुअली लोग गर्म कपड़े पहनने में थोड़ी सी कोताही बरतते हैं और बाहर निकलते हैं, तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण हो जाता है कि इन्फेक्शन होने का। इससे कैसे बचा जाए और किस तरह से प्रिकॉशंस लीजिए? थोड़ा आप चाहें तो थोड़ा लेट कर सकते हैं टाइम को। आप एकदम अर्ली मतलब 5 बजे उठ के बदले आप 6:30 7 बजे जैसे सूर्योदय जैसे होता है उस टाइम पे निकले। विटामिन डी भी मिलेगा। विटामिन डी भी मिलेगा, एग्जैक्टली। तो उस टाइम पे निकले और उस टाइम पे वॉक करें और उस टाइम पे एक्सरसाइज करें तो शरीर की गर्माहट भी बनी रहेगी और आपको वातावरण भी थोड़ा सा उस समय हल्का गर्म हो जाएगा, जो टेम्परेचर है थोड़ा बढ़ जाएगा, तो उसमें आपको बहुत आसानी होगी। और लेयरिंग, अगर कपड़ों की लेयरिंग में आप जाएं, लेयरिंग भी जाएं तो लेयरिंग में भी आप उतना ही पहन पाएंगे। जब आप स्टार्टिंग में तो थोड़ा आपको ज्यादा पहनना पड़ेगा क्योंकि उस समय ठंड लगेगा। उसके बाद जैसे जैसे आप वॉक करेंगे आपको गर्मी आती जाएगी, लेकिन उसको पूरा ना उतारें। उसमें एक आध अगर ऊपर से कोई जैकेट अगर उतार सके तो उतार ले, उसके अंदर का कपड़ा कोई नहीं उतारे, क्योंकि एकदम से जब ठंड पड़ता है तो वो भी हमारे सेहत के लिए बहुत हानिकारक होता है। उससे भी हमें इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। जैसे कि आप एकदम गर्म तवे में अगर पानी डाल दिए तो जो
होता है रिएक्शन, वैसे ही रिएक्शन बॉडी में भी होता है बॉडी के, तो इसलिए उसको हम थोड़ा सा ध्यान रखना लिमिट चाहिए। रखें। हमारे साथ श्रद्धा जुड़ रही है ग्वालियर से। पूछिए श्रद्धा, क्या सवाल है आपका? मैं ये जानना चाहती हूँ कि सर्दियों का जैसे ही मौसम आता है, एक्चुअली मैं वर्किंग हूँ तो मैं बैठी रहती हूँ तो मेरे पैरों में सूजन आ जाती है सर्दियों में, ऐसा क्यों होता है? जी, उसके लिए कुछ आपको ब्लड टेस्ट भी कराने पड़ेंगे। पैरों में सूजन आ रहा है तो आपको पहले मतलब यूरिन का टेस्ट भी कराना पड़ेगा, थायराइड टेस्ट कराना पड़ेगा। आपकी एज कितनी है? एज कितनी है श्रद्धा आपकी? 22। और ब्लड टेस्ट भी करने पड़ेंगे, आपका हीमोग्लोबिन भी देखना पड़ेगा। ये जनरली एनीमिया की वजह से, जनरली अगर शुगर में यूरिन में इन्फेक्शन होता है उसकी वजह से, या कुछ थायराइड प्रॉब्लम होता है या फिर यूरिक एसिड अगर आपका या बढ़ा हो, वही पूरा किडनी फंक्शन टेस्ट और ब्लड टेस्ट में थायराइड प्रोफाइल देखना जरूरी है। तो ये सब रीजन, और मेन एनीमिया भी होता है। जनरली हमारे यहाँ जो छत्तीसगढ़ जो रीजन है, यहाँ पे सिकल सेल एनीमिया का बहुत बड़ा ट्रेंड चलन है, मतलब ब्लड में है। तो ये टेस्ट भी करा लें, तो इन सब टेस्ट को देखने के बाद ही फिर बता पाएंगे कि आगे क्या करना है। रीजन हो सकता है। अक्सर ये भी देखा जाता है सर्दियों के मौसम में, जैसे इन्होंने पैरों की सूजन की बात की है, लेकिन अक्सर थायराइड के पेशेंट भी होते हैं, उनको थायराइड नॉर्मल रेंज में भी होता है, लेकिन अक्सर अर्ली मॉर्निंग या जब वो सो के उठते हैं तो बॉडी में स्वेलिंग होती है या लेट इवनिंग स्वेलिंग होती है। क्या कारण हो सकते हैं और इससे क्या बचा जा सकता है? अगर अनकंट्रोल्ड थायराइड है, जैसे थायराइड है पता भी है हमें, उसके बाद हम मेडिसिन हमें प्रिस्क्राइब कर दिए हैं, लेकिन उसे हमें रेगुलर चेक करना जरूरी है। कम से कम 1.5 महीने के अंतर में एक बार रिपीट थायराइड प्रोफाइल करेंगे, क्योंकि थायराइड का टेस्ट जो मेडिसिन स्टार्ट करने से मिनिमम 4 हफ्ते में, 3 से 4 हफ्ते बाद ही उसको रिपीट टेस्ट किया जाता है। हम जनरली 4 हफ्ते से 6 हफ्ते के बीच में बोलते हैं कि मरीज को आप टेस्ट करिए, और अगर आपका नॉर्मल रेंज में आ गया तब तो वही मेडिसिन कंटिन्यू करेंगे, नहीं आया तो अकॉर्डिंगली हमको मेडिसिन वो बढ़ाना पड़ता है। तो इन सब चीजों को देखना बहुत जरूरी है। तो काफी कई कारण हो सकते हैं। कई कारण हो सकते हैं। प्लस वो जो एनीमिया जो मैंने बोला, खून की कमी की वजह से भी ऐसा होता है। कई शरीर से सब कुछ एकदम सही अच्छा डील डॉल दिखेगा, लेकिन जो मेडिकली क्लिनिकली आप उनको अगर एग्जामिन करेंगे तो पीलापन, सफेद, उस टाइप से पेशेंट्स भी नजर आएंगे। ब्लड की डेफिशिएंसी की वजह से भी ये प्रॉब्लम ज्यादा होता है। तो एक बहुत ही अहम चीज ये एलर्जी और बाकी सर्दी जुकाम, ब्रोंकाइटिस, लेरिंजाइटिस, ये तो एक कॉमन समस्या होती ही है, लेकिन सर्दियों का मौसम कार्डियक पेशेंट्स के लिए भी बहुत डिफिकल्ट माना जाता है। ऐसा क्यों होता है? वो इसीलिए होता है कि एक तो कार्डियक फंक्शन जिनका कम हो रहता है, नॉर्मल कार्डियक फंक्शन जो होता है 60 to 80% वो नॉर्मल फंक्शन होता है, जो हम लेफ्ट वेंट्रिकुलर इजेक्शन फ्रैक्शन बोलते हैं। जब पेशेंट्स को एमआई हो जाए, या पेशेंट कार्डियोमायोपैथी है, या अदर कोई डिजीजेस की वजह से उसका हार्ट का फंक्शन कम हो गया है, तो अगर 25 से 30% कम हो जाता है तो 30-35% ही वो काम कर रहा है, तो हार्ट की पंपिंग कम हो जाती है। हार्ट की पंपिंग कम हो गई, प्लस अगर उसको इन्फेक्शन हो गया, लंग्स में इन्फेक्शन हो गया, तो जो खून का में ऑक्सीजन का जो आदान प्रदान है वो और कम हो जाएगा। उसकी वजह से हार्ट को और फास्ट बीट करना पड़ेगा उस ऑक्सीजन की पूर्ति करने के लिए, जो जिसके कारण फिर लंग्स में जोर पड़ता है, हार्ट में जोर पड़ता है, और उसके बाद फिर धमनियों से, आर्टरीज से पानी निकलना, रिसना चालू होने लगता है। तो ये लंग्स में जाके फिर जमा होने लगता है, जिसके कारण फिर मरीज को खांसी होती है, और उसके कारण और भी ज्यादा प्रॉब्लम होता है, सांस लेने की दिक्कत होती है। तो इसलिए बहुत एहतियात बरतना पड़ता है हार्ट पेशेंट्स को। जनरली उनको फिर उनका मेडिकल, उनको अपने जो भी डॉक्टर से ट्रीटमेंट ले रहे हैं उनके पास एक बार ठंड होने से, शुरू होने से पहले जाके एक बार पूरा चेकअप करा ले, और रिव्यू करा के अपना मेडिसिन को भी पूरा रिव्यू करा ले, और अकॉर्डिंगली अपने जो सिम्टम्स है, जैसे कोई अस्थमेटिक पेशेंट विद का हार्ट फेलियर, लो इजेक्शन फ्रैक्शन, ऐसे पेशेंट्स को तो रेगुलर हर 10-15 दिन में जाके एक बार चेक कराते रहना चाहिए। डॉक्टर साहब बहुत ही वैल्यूएबल जानकारी हमारे व्यूअर्स को दे रहे हैं, लेकिन यहाँ हम रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे इस कार्यक्रम में, और हमारे साथ स्टूडियो में सब मौजूद हैं एमएमआई हॉस्पिटल के एमडी डॉक्टर प्रशांत मलेरिया। डॉक्टर साहब, ब्रेक में जाने से पहले हमने हार्ट के बारे में जाना कि आप सर्दियों के मौसम में किस तरह से हार्ट पेशेंट को अपना ख्याल रखना चाहिए। अक्सर ये देखा जाता है, अगर अस्थमा है किसी पेशेंट को, या सर्दी जुकाम ठंड लगने के साथ तो होता है, लेकिन कई बार ठंडा पीने की वजह से भी हो जाता है, तो वो क्या रीजन हो सकते हैं और किन किन पेशेंट्स को इसमें प्रिकॉशन लेना चाहिए? जो भी अस्थमा जिनको है पेशेंट, जिन भी पेशेंट को अस्थमा है, सीओपीडी है, ऐसे पेशेंट को जनरली अवॉइड करना चाहिए इन सब चीजों से, कोल्ड ड्रिंक्स और जितने भी तरल पदार्थ हैं या ठंडी चीजें हैं खाने से, क्योंकि इससे सांस नलियों की सिकुड़न होती
होती है वैसे ही ऑलरेडी सिकुड़ी हुई है इन बीमारी की वजह से, और सिकुड़न होती है तो उसकी वजह से इनको फिर सांस की दिक्कत होती है। यही एलर्जिक रिएक्शंस भी इसी में ही इन्वॉल्व हो जाते हैं। तो इन सब चीजों से बचना चाहिए। हालांकि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो मिथ भी है, जैसे कि बोलते हैं कि ककड़ी नहीं खाना चाहिए, ठंड में दही नहीं खाना चाहिए। आप खा सकते हैं लेकिन उसे रूम टेम्परेचर में रख के खाएं, या थोड़ा सा उसको हल्का गर्म, मतलब एक नॉर्मल टेम्परेचर से थोड़ा सा बना के उसको आप खा सकते हैं। उसको मतलब ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट फ्रिज से निकाल के एकदम ठंडा परोसने से वो हानिकारक है। हमारे साथ रायपुर से कॉलर जुड़ रही हैं तृप्ति पूछिए, क्या सवाल है आपका? डॉक्टर साहब, मैं ये जानना चाहती हूँ कि मेरा 4 साल का बेटा है, उसको आए दिन सर्दी होती रहती है, सर्दी खांसी। तृप्ति थोड़ा जोर से बोले, आपकी आवाज हम नहीं सुन पा रहे हैं ठीक से। डॉक्टर साहब, मेरा 4 साल का एक बेटा है जिसको आए दिन सर्दी खांसी होती रहती है, तो उसके लिए अब डॉक्टर को दिखाओ तो वो प्रिस्क्रिप्शन देते हैं और दवाई देते हैं, फिर वो ठीक हो जाती है, उसके बाद फिर से हो जाती है, तो इसका कोई उपाय? बार बार रिपीटेड सर्दी जुकाम होता है, 4 साल का बच्चा है। एक बार पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजिस्ट को जरूर दिखाएं। जनरली कुछ कंजेनाइटल डिजीज भी होती हैं, उसकी वजह से भी रिकरेंट ये सर्दी जुकाम होता रहता है बच्चों में, हर 10-15 दिन में होता रहता है। जो पकड़ में नहीं आता है, जनरल नॉर्मल हम उनको ये समझते हैं कि ये नॉर्मल सर्दी जुकाम है, दवाई दिया ठीक हो गए, हो भी जाता है। लेकिन अगर कार्डियक प्रॉब्लम कुछ है, कंजेनाइटल कार्डियक प्रॉब्लम है, कुछ बर्थ से ही कुछ हार्ट में कुछ डिफेक्ट है, तो उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम रेगुलर होता रहता है, तो एक बार पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजिस्ट को दिखा सकते हैं। अगर आप ये बोल रहे हैं कि कोई कंजेनाइटल डिजीज की वजह से ये इन्फेक्शंस हो सकते हैं, तो इसके और क्या सिम्टम्स हैं कि जिससे ये पहचाना जा सके सिवाय सर्दी जुकाम के? बहुत सारे क्लिनिकल सिम्टम्स हैं, जैसे कि उंगलियों में थोड़ा सूजन रहेगा, मेटाटार्स फिंगर्स में, कार्पल्स में, इसमें ये सब सूजन रहेगी। सांस लेने की उस बच्चे को परसिस्टेंट दिक्कत रहेगी, हमेशा उसको बीच बीच में सांस लेके ज्यादा दौड़ के खेल नहीं पाएगा। 2 टाइप के होते हैं, एक साइनोटिक होता है, एक एसाइनोटिक, मतलब एक जिसमें नीलापन आ जाना शरीर में, एक में विदाउट नीलापन आके भी हार्ट में प्रॉब्लम रहना। तो उस चीज को देखना बहुत जरूरी है, उसको इवेलुएट करना बहुत जरूरी है। तो इस तरह के जो सिम्टम्स जो आप बता रहे हैं, ये एक अस्थमेटिक पेशेंट के भी सिम्टम्स हो सकते हैं, तो ये किस तरह से डिफरेंशिएट किया जा सकता है? अस्थमेटिक पेशेंट्स में तो फिर हम क्लिनिकली हम ऑस्कल्टेट करके हम सुन सकते हैं कि उसमें जो हार्ट साउंड्स प्लस जो लंग्स में जो साउंड्स आते हैं वो हमें क्लियर, या उनका जो एक कर्व बनता है, जो कर्व बनता है, वो पीएफटी टेस्ट, वो जो टेस्ट होते हैं उनसे पता चलता है। और एक आप वीजिंग साउंड होता है अस्थमा में, तो वीजिंग साउंड आएगा तो वो समझ लीजिए कि अस्थमा तो है ही उसको। प्लस अगर कार्डियक भी है तो वो आपको इवेल्युएट करना पड़ेगा इकोकार्डियोग्राफी से। और जो अस्थमेटिक नहीं है, जो पेशेंट अस्थमा नहीं है, जो उनको सिर्फ वो प्रॉब्लम है, तो उनमें दूसरे तरीके के साउंड सुनाई देंगे। तो इन सब चीजों से क्लिनिकली आप उनको रूल आउट कर सकते हैं। अगर हम बात करें इम्यूनिटी सिस्टम की, जैसे हमने कार्यक्रम की शुरुआत में बात की, आपने एक्सरसाइज तो एक बताई थी, खान पान भी एक अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो किस तरह का खान पान यूजुअली हम लोग जानते हैं एक जनरल बेसिस पे कि सर्दियों में किस तरह से होना चाहिए, बट अगर एक मेडिकल टर्मिनोलॉजी या मेडिकल टर्म के हिसाब से बोला जाए कि अगर किस तरह का खाना होना चाहिए, और तो आप हमारे दर्शकों को बताएं। एकदम मैं ये भी नहीं बोलूंगा कि साधु वाला खाना भी खाएं, नॉर्मल खाना खाएं, हर बैलेंस डाइट खाएं। सबसे इम्पोर्टेंट चीज होता है बैलेंस डाइट। आपके शरीर को कितना जरूरत है उस हिसाब से डाइट आप अगर चार्ट प्लान कर सकते हैं तो वो ज्यादा बेटर रहेगा, उसके अनुसार से आप खाना खाएं। ऐसा नहीं है कि आप घी खा रहे हैं तो इसका मतलब आप मोटे हो जाएंगे, या आप ज्यादा प्रोटीन खा रहे हैं तो आपकी बॉडी बहुत ज्यादा बिलो। वो बॉडी का एक BMI होता है, बेजल मेटाबॉलिक रेट होता है, प्लस बेजल बॉडी मास इंडेक्स जो होता है, उसकी अकॉर्डिंगली एक डाइट प्लान चार्टिंग की जाती है। आप वो उसको फॉलो करें, किसी अच्छे डाइटिशियन से मिलें और उसको फॉलो करके उसके अनुसार से अपना अगर खान पान रखें तो ज्यादा बेटर रहेगा। अक्सर ये भी देखा जाता है डॉक्टर साहब कि हमारे जो थोड़े पढ़े लिखे लोग होते हैं और जो थोड़ा सा मेडिकल नॉलेज रखते हैं, वो अपने आप से कुछ दवाइयां लेने लगते हैं, दवाइयां जैसे B कॉम्प्लेक्स है या विटामिन की टैबलेट्स हैं, ये सब बिना डॉक्टर के प्रिस्क्राइब किए ही वो लोग लेने लगते हैं। तो कहाँ तक ये सब चीजें ठीक है और किस हद तक लेना चाहिए, इसमें क्या प्रिकॉशंस रखना चाहिए? दवाइयां तो मैं आप 100%, चाहे वो एक छोटी सी पैरासीटामोल भी है, वो भी मैं मतलब नहीं एडवाइस करूंगा किसी को भी जो विदाउट एनी कंसल्ट किए डॉक्टर से कंसल्ट किए बगैर कोई भी ले, क्योंकि ये सारी चीजों में केमिकल चीजें हैं, इसमें कब कौन सी बॉडी को कैसे साइड इफेक्ट करेगा ये आप नहीं जानते। जब तक डॉक्टर आपको एग्जामिन ना कर ले, जब तक वो आपको बता ना दे हाँ आपको इस दवाइयों की जरूरत है, तब तक नहीं लेना चाहिए जनरली। लेकिन वही पैरासीटामोल है जो हम ले लेते हैं, बुखार जुकाम आता है, जो एक रोजमर्रा के उसमें आ गई है, इसको प्रूफ भी कर दिया है गवर्नमेंट ने भी,
सरकार की तरफ से भी और अमेरिकन एसोसिएशन की तरफ से भी एक कॉमन आदमी ले सकता है, ले लेकिन उसको फिर भी एक हिदायत के तौर पे जरूर एडवाइस लेके ले। अगर बिल्कुल इमरजेंसी है कुछ तो आप ले लें, एक टाइम के लिए ले लें, फिर उसका एडवाइस ले लें डॉक्टर से और जरूर ले लें। वैसे ही विटामिन का भी है, बॉडी में क्या विटामिन की कमी क्या है उसके लिए भी एक बार कंसल्ट करना जरूरी है। जनरली मल्टीविटामिन हम लेते रहते हैं, वो आपके वो लोग करते हैं जिनको पता है कि मेरी डाइट अच्छी नहीं है, या मेरी सुबह से लेकर ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर, इवनिंग, सपर जो भी है वो सारा डाइट मेरा अस्त व्यस्त है, मैं कभी भी कुछ इम्बैलेंस है, कभी भी कुछ भी खा लेता हूँ, तो वैसे लोग जनरली इस चीज को करते हैं। जी, हमारे साथ एक कॉलर जुड़ रहे हैं रायपुर से, दीपक। दीपक पूछिए, क्या सवाल है आपका? जी मैम, मेरा सवाल ये है कि अगर किसी को 4 से 5 दिन, दीपक जी थोड़ा जोर से बोलिए, आपकी आवाज नहीं आ पा रही हम तक। जी मेरा सवाल ये है कि 4 से 5 दिन तक किसी को लगातार ठंड लग रही है, फीवर आ रहा हो, तो उसके लिए क्या सावधानी बरती जाए? 4-5 दिन से ठंड लग रही हो और फीवर आ रहा हो तो क्या सावधानी रखी जाए? नहीं, बिल्कुल सबसे पहले जाके डॉक्टर से ही कंसल्ट करें कि उसमें कुछ ब्लड टेस्ट होती है वो भी करना पड़ेगा और यूरिन टेस्ट भी करना पड़ेगा, क्योंकि ठंड लग के फीवर आना 3-4 चीजों से होती है, जैसे कि सर्दी जुकाम होता है तो भी ठंड लग के फीवर आता है, मलेरिया का कुछ साइन सिम्टम्स होता है तो भी ठंड लग के फीवर आता है, और अगर आपको वायरल भी है तो भी उसमें आता है। तो आप सबसे पहले जाके डॉक्टर के पास ही जाए, कंसल्ट करें, जो भी वो टेस्ट आपको लिख के देंगे उसको करा के उसके अकॉर्डिंगली फिर वो मेडिसिन आपको प्रिस्क्राइब करेंगे। जी डॉक्टर साहब, ये बताएं कि जैसे सर्दी के मौसम में सारे इन्फेक्शंस की बात की हमने और कार्डिक पेशेंट की भी बात की, लेकिन कई बार एक ही पर्सन को मल्टीपल डिजीजेज होती है, जैसे ब्लड प्रेशर भी है, डायबिटीज भी है, कार्डिक पेशेंट भी है, तो ये सारी अगर डिजीजेज कॉम्बिनेशन में है तो क्या उनको कुछ स्पेसिफिक हिदायत की जरूरत होती है? बिल्कुल, उनको बल्कि ठंड के मौसम में तो और ज्यादा उनको कॉशियस हो जाना चाहिए अपने सेहत के लिए, क्योंकि ये ठंड के मौसम जो है ये इन सब बीमारियों को एग्जेजरेट करता है। प्लस अगर आपको हाइपरटेंशन भी है, डायबिटीज भी है, प्लस कार्डियक प्रॉब्लम भी है, तो ये सारी चीजें जो है वो एग्जेजरेट होती हैं। अगर एक नॉर्मल पेशेंट रहेगा जिसको ये सब चीजें नहीं है तो उसको उतना एग्जेजरेट या उतना तकलीफ नहीं होगा इस बीमारी को सहने में, या अगर ये बीमारी हुई तो दवाई लिया और कुछ दिनों में वो ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर इन सारे एसोसिएटेड जो रिस्क फैक्टर्स बोलते हैं हम, ये सारे चीजें हैं, तो इसके कारण बीमारी का जो टाइम होता है वो लंबा हो जाता है, बढ़ जाता है, तो इसलिए काफी कॉशियस रहना पड़ेगा। अक्सर ये देखा जाता है कि जितने भी हार्ट अटैक्स होते हैं विंटर्स में होते हैं, और एक अर्ली मॉर्निंग वाला जो एक फेज होता है उस फेज में यूजुअली ज्यादा होते हैं, और कई बार ऐसे भी देखा जाता है कि कुछ सिम्टम्स पहले से दिख भी नहीं रहे हैं, बहुत ही हेल्दी नॉर्मल पर्सन अपनी रेगुलर लाइफ लीड कर रहा है और अचानक से कार्डियक अरेस्ट होता है, तो क्या कितना रेगुलर चेकअप कराने की जरूरत है, कोई पर्टिकुलर एज के बाद, या कई बार ऐसा भी देखा गया है कि कार्डियोग्राफ ठीक आया है एंड विद इन 1 वीक इस तरह का कोई इंसिडेंस हुआ है, तो क्या कारण हो सकते हैं? ये एक बॉडी की टेंडेंसी भी होती है। आप विश्वास नहीं करेंगे, अभी पिछले 2-3 महीनों से हमारे यहाँ 10 में से 4 पेशेंट बहुत यंग पेशेंट्स आ रहे हैं हार्ट अटैक के, 25 साल, 23 साल, 27 साल, 28 साल के। तो ऐसे पेशेंट्स लोगों का जो कि सब कुछ नॉर्मल है, तो उसमें 2-3 रीजंस ये हो सकते हैं कि या तो उसके कुछ बैड हैबिट्स होंगी, जो रिस्क फैक्टर्स, या तो स्मोकिंग करता हो या ड्रिंकिंग करता है, ये करता है। सेकंड थिंग, या तो उसकी जेनेटिक होगी, जेनेटिकली इस टाइप की कुछ डिजीज होगी जो कि उसके कारण भी हो सकता है। थर्ड ये हो सकता है कि उसकी बॉडी की अपनी टेंडेंसी होगी उस चीज को और एक्सेजरेट करने की, जैसे कि क्या होता है कि हाइपर कोएगुलेबल स्टेट बोलते हैं, ये चीज है जिसमें कि खून का थक्का बनना बार बार बनता रहता है बॉडी में। जनरली नहीं बनता क्योंकि उसको नहीं बनने के बहुत सारी चीजें होती है बॉडी में, सेल्स होते हैं, प्लेटलेट्स होते हैं जो कि नहीं बनने देता है, लेकिन कई लोगों की टेंडेंसी होती है कि ये बनता रहता है, तो वो कई बार खून का थक्का जाके आर्टरीज में, हार्ट के आर्टरीज में जाके ब्लॉक हो जाता है, ब्लॉक कर देता है, अटैक आता है और तब तक वो डैमेज कर देता है, उसके बाद फिर वो अपने आप घुल भी जाता है और निकल भी जाएगा। जब आप एंजियोग्राफी करोगे तो पता चलेगा कि वो सारा कुछ खुल गया। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, हमारे इस कार्यक्रम में आए और इतने वैल्यूएबल टिप्स हमारे व्यूअर्स को दिए। आज के इस कार्यक्रम में हमने जाना कि किस तरह सर्दियों में आप अपना ख्याल रख सकते हैं और बहुत सारी एलर्जी और बहुत सारी बीमारियों के लिए पहले से आप तैयार रह करके उनसे बच सकते हैं। आज के लिए सिर्फ इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।